हीरो पैशन एक्स प्रो i3s वेरिएंट। ये मॉडल अलग है। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये बाइक कुछ समय से खड़ी थी और इसके इंजन के अंदर से टाइमिंग चैन की साउंड है। यहाँ पर इसमें दो वेरिएंट आते हैं पैशन एक्स प्रो में। इसके अंदर यहाँ पर आपको जो है ये वाला इंजन देखने को मिलेगा। जो पहला मॉडल है उसके अंदर आपको होंडा टेक्नोलॉजी वाला इंजन देखने को मिलेगा, जो आपकी होंडा की जो ये 110 सीसी वाली बाइक होती है, ड्रीम न्यू, ट्विस्टर, CD110 वगैरह। तो इसके अंदर टाइमिंग चैन की साउंड है। तो चलिए पहले मैं आपको इसको एक बार स्टार्ट करके दिखा देता हूँ इसके अंदर से कितनी ज़्यादा टाइमिंग चैन की साउंड है। तो चलिए मैकेनिक भाइयों, आज हम आपको बताते हैं इसके अंदर आपने टाइमिंग चैन किस तरीके से डालनी है। ये सब हम आपको आज स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। यहाँ पर इसके अंदर कौन सी यहाँ पर टाइमिंग चैन डलेगी, किस मॉडल की डलेगी और ये कितने लिंक की होती है, ये सब आज आपको मैं इसमें बताऊंगा। यहाँ पर देखिए जो टाइमिंग चैन है यहाँ पर ये कितनी लूज पड़ गई है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इसके ऊपर वाली प्लेट को आपने ओपन कर लेना है। इसके बाद आपने यहाँ पर जो इसका मैग्नेट कवर होता है और ये फ्रंट स्प्रोकेट कवर होता है, इसको यहाँ पर 8 mm के सॉकेट के द्वारा, या फिर आपके पास अगर टी गोटी है तो टी गोटी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके पास इम्पैक्ट रेंच है तो इसके द्वारा भी आप इसके सभी नट और बोल्ट्स को खोल सकते हैं। तो चलिए जल्दी से पहले मैं इसके नट बोल्ट को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग है, तो प्लीज़ इस वीडियो को इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अब यहाँ पर देखिए जो ये इसका मैग्नेट कवर है, इसके अंदर जो आपको ये अल्टरनेटर देखने को मिलता है, ये अब 125 वाट का इनमें दिया जा रहा है। आपकी जितने भी ये 100 सीसी वाली BS6 बाइक आ रही हैं, स्प्लेंडर, HF डिलक्स वगैरह, तो सभी के अंदर आपको अब ये 125 वाट का ही अल्टरनेटर देखने को मिलेगा। तो ये आप इसमें याद रखें। अब यहाँ पर आपने 14 mm की ये सॉकेट लेनी है और इसके मैग्नेट नट को यहाँ से ओपन कर लेना है। और इसके बाद आपने ये बड़ा पुलर लेना है, इसकी सीधी चौड़ी होती है, इसमें लगाएंगे और यहाँ पर थोड़ा हीट करेंगे और इसको यहाँ पर बाहर ये खींच देगा। अब यहाँ पर 8 mm की सॉकेट के द्वारा आपने यहाँ पर 8 नंबर का ये बोल्ट खोल लेना है। ये एक पत्ती होती है इसमें लगी हुई, जो इसकी ये 1 वे की सेल्फ गरारी होती है बड़े वाली, इसको ये रोक के रखता है ताकि ये इधर न आए। इससे हमारी सील वगैरह भी सेफ रहेगी ताकि यहाँ पर कोई लीकेज न हो। तो आप इसको ओपन करें। अब यहाँ पर मैं आपको एक पॉइंट और बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए जो ये आपके दो मोटे स्क्रू होते हैं, इनको खोलने के लिए यहाँ पर हमारे पास ये इम्पैक्ट स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए। यहाँ पर हीट करेंगे तो ये दोनों को आसानी से जाम जो स्क्रू होते हैं उनको खोल देता है। अब ये प्लेट यहाँ पर जाम हो जाती है, तो इसको खोलने के लिए आपके पास जैसे कि ये एक रेती तो होती है, आपने यहाँ पर किसी भी अलग से टूल का इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ ये एक रेती होती है। इसको यहाँ से उठाएंगे, थोड़ा इधर से उठाएंगे तो ये आसानी से यहाँ से निकल जाएगी। आपकी पुरानी कोई भी स्प्लेंडर डिलक्स वगैरह बाइक हो तो उनके अंदर ये इस तरीके से आप रेती के द्वारा इसको उठा सकते हैं। तो इसमें कोई भी अलग से टूल लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये जाम से जाम प्लेट जो है इस तरीके से निकल जाती है। अब यहाँ पर टाइमिंग चैन डालते वक्त आपने यहाँ पर कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना है। तो चलिए यहाँ पर देखिए, इस मॉडल में आपको यहाँ पर ये पंप करारी भी देखने को मिलेगी, और जो होंडा की टेक्नोलॉजी है उनके अंदर आपको यहाँ पर ये पंप करारी देखने को नहीं मिलती। अब यहाँ पर आपने जो टाइमिंग गरारी होती है, इसमें लगे 2 8 नंबर के जो बोल्ट होते हैं, इनको यहाँ से खोल लेना है। और एक 8 नंबर का जो नीचे पत्ती पर लगा होता है, ये भी आपने यहाँ से खोल लेना है। इसके बाद आपने जो टाइमिंग चैन का ये टेंशनर होता है, इसके पीछे जो लगा ये एक स्क्रू होता है, इसको यहाँ से खोल लेना है। और टाइमिंग चैन के एडजस्टर को आपने यहाँ पर बिल्कुल लूज़ कर देना है। और अब यहाँ पर जो ये इसकी टाइमिंग गरारी होती है, इसको आप यहाँ पर उतार लें और इसके ऊपर से ये टाइमिंग चैन उतार के आपने यहाँ पर इसकी टाइमिंग चैन को नीचे एक 17 नंबर का पाना लेकर इसको क्रैंक को ऐसे घुमाना है, जिससे यहाँ पर ये टाइमिंग चैन आसानी से निकल जाए। इसको ऐसे ही हमने थोड़ा सा घुमा के इसको यहाँ पर डालना होता है। तो ये इसके अंदर से अब देखिए जो टाइमिंग चैन निकली है वो है हीरो की। तो अब यहाँ पर देखिए जो इसके अंदर हम टाइमिंग चैन डालने वाले हैं वो है 100 सीसी वाली, 100 सीसी हो या फिर 110 सीसी। तो आप यहाँ पर 135 इसकी MRP देख सकते हैं। ये जो इसके अंदर टाइमिंग चैन है ये है 84 लिंक की, और इसके अंदर से ये डायमंड की ये रोलन की चैन निकली है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जो पुरानी है ये है हीरो की। तो अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि इसके अंदर जो 84 लिंक की टाइमिंग चैन है, तो 88 लिंक की जो पैशन एक्स प्रो ओल्ड मॉडल है उसके अंदर कैसे दी गई। देखिए मैं आपको यहाँ पर साइड में दिखा देता हूँ। उसका इंजन जो है वो टेक्नोलॉजी जापान टेक्नोलॉजी है, लेकिन ये जो है इंडियन हीरो बाइक है। तो इसके अंदर जो है अब ये इंजन के अंदर कुछ बदलाव है, जिसके अंदर आपको ये हीरो 100 सीसी वाली टाइमिंग चैन देखने को मिलेगी, ना कि 110 सीसी वाली, मतलब कि ना कि जो होंडा टेक्नोलॉजी के अंदर यूज़ होती है। होंडा CD110, ट्विस्टर, ड्रीम न्यू वगैरह उनके अंदर टाइमिंग चैन आती है। अब डालनी कैसी है, तो चलिए ये हम आपको इसमें दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर जो है जो इसकी एक केम शाफ्ट होती है,
इसको यहाँ से बिल्कुल न्यूट्रल करके रखना है। जैसे कि यहाँ पर फ्री हिल रही है, तो यहाँ पर अगर ये ऊपर जाएगी तो यहाँ पर आपने इसमें टाइमिंग चेन ऐसे नहीं डालनी, तो इसको पहले आप न्यूट्रल पोजीशन में कर ले। और जो क्रैंक शाफ्ट होती है उसको भी आप पहले ही यहाँ पर जो है ऊपर टॉप पोजीशन पर कर ले। यहाँ पर देख सकते हैं जो TDC इसका भाग होता है, तो बॉटम हिस्से पर नहीं करना, आपने इसको टॉप हिस्से पर कर लेना है, ताकि यहाँ पर दोनों यहाँ पर ये बिल्कुल न्यूट्रल पोजीशन पर हो जाए। अब ऊपर से आपने इसकी टाइमिंग चेन डालनी है। आप हीरो की कोई भी 100cc में टाइमिंग चेन डालते वक्त यहाँ पर एक गलती मत करना, जो आपकी BS4 या BS3 बाइक है। तो इनके अंदर देखिए यहाँ जैसे कि ये पंप गरारी है, यहाँ पर ये बिल्कुल ओके है, आपको इसका दांता हल्का सा भी कहीं से कटा हुआ देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन होता क्या है, जो आजकल ये स्पॉकेट आ रही है, इनका अंदर का जो बूस्ट होता है तो यहाँ पर ये फ्री हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए ये इस तरीके से जो है स्पॉकेट घूमती रहती है, लेकिन अंदर का जो ये पंप का इसमें रोड लगा होता है ये यहीं पर ये फ्री रहेगा। तो यहाँ पर होता क्या है, आपकी बाइक यहाँ पर ये स्टार्ट रहेगी लेकिन पंप यहाँ पर नहीं चलेगा। तो आप इस पॉइंट का विशेष ध्यान रखें। अब टाइमिंग चेन ऊपर से डालनी है, ऊपर से आपने इसको पकड़ के रखना है और यहाँ पर ये क्रैंक में इसको ऐसे डालना है। और यहाँ पर इसको जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो ये आपने यहाँ पर एक स्पेंडर लेना है और यहाँ पर इस क्रैंक को ऐसे घुमा देना है, ताकि यहाँ पर जो टाइमिंग चेन है इसकी गरारी के ऊपर आसानी से चढ़ जाए। और क्रैंक को आपने उसी वक्त ये टॉप पोजीशन पर कर लेना है। जो ये इसका मैग्नेट की होता है यहाँ पर ये बिल्कुल टॉप पोजीशन पर आ जाएगी। अब इसके बाद आपने ये इसकी टाइमिंग गरारी लेनी है, इसको बिल्कुल ऊपर टॉप पोजीशन पर ही पकड़ कर रखना है। जैसे कि यहाँ पर ये डॉट लगा है तो आपने इसको बिल्कुल ऊपर रखना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपने इसको ईजिली इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर आप इसको ऐसे डालेंगे तो जो आपका ये डॉट भाग है ये बिल्कुल ऊपर वाले फेस में जो कट लगा है बिल्कुल इसके जस्ट सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ ही सेकंड लगेंगे, तो यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल आपका जो है ये टाइमिंग एक्यूरेट हो गया। अगर ये एक आध दांता आगे या पीछे हो जाता है तो आप इसको पहले ही यहाँ पर सेट कर लें। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। हमने इसमें मैग्नेट लगाया, तो मैग्नेट लगाने के बाद यहाँ पर हम चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने आपके सामने बिल्कुल यहाँ पर जो है दांते को आगे पीछे बिना किए इसके सही टाइमिंग को कर दिया। तो यहाँ पर देखिए आप ये ऊपर देख सकते हैं और नीचे में आपको मैग्नेट के ऊपर ये T का मार्क दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आपको डाउट हो तो मैं आपको यहाँ पर मैग्नेट कवर को लगा के दिखा देता हूँ। इसके होल से आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, आपको यहाँ पर ये इसकी लाइन दिख रही होगी जो मार्क यहाँ पर होता है। तो यहाँ पर आप जब भी टाइमिंग करें तो आप यहाँ पर जो है इस मैग्नेट कवर को जरूर लगा लें। अगर आपसे यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पर आपसे कोई भी यहाँ पर गड़बड़ ना हो, तो टाइमिंग आपका एक्यूरेट हो जाए। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसके टाइमिंग को कर सकते हैं। देखिए, और जो दोनों होल हैं जहाँ पर ये हमारे 8 mm के बोल्ट लगेंगे तो ये बिल्कुल इसके सामने आ गए। तो इस तरीके से आप इसके ये टाइमिंग को कर सकते हैं। और यहाँ पर ये लगाने के बाद इसके दोनों 8 mm के बोल्ट लगाकर इनको आप टाइट कर लें। और इसके बाद टाइमिंग चेन टेंसनर को यहाँ पर आप रिमूव कर लें। मैं यहाँ पर आपको एक पॉइंट और बता देता हूँ। जब भी आप यहाँ पर इसकी टैपेट वगैरह सेट करें तो आपने यहाँ पर T मार्क करके इसकी टैपेट को सेट करना है, जिससे यहाँ पर इसमें कोई किसी तरह की साउंड न रहे और यहाँ का क्लियरेंस भी सही रहे। अब इसके बाद जो हमने यहाँ पर ये इसकी पत्ती खोली थी इस गाइड की, तो ये भी आप यहाँ पर इसको लगाकर इसके बोल्ट को टाइट कर लें। अब यहाँ पर आपने ये 2 रिंग लेने हैं, इनके ऊपर थोड़ा सा बॉन्ड लगाना है और इनको यहाँ पर ऐसे रोक देना है ताकि यहाँ पर ऑयल का रिसाव बाहर न आए। इसके बाद यहाँ पर ये आपने इसकी प्लेट लेनी है और यहाँ पर आपका निशान आप देख सकते हैं अब, और ये एरो का निशान, और ये हिस्सा आपने कट वाला ऊपर कर देना है। तो यहाँ पर इसके फेस को बिल्कुल आपने सही से लगाना है और यहाँ पर आपने इसके फेस को भी यहाँ से अच्छे से साफ़ कर लेना है ताकि यहाँ पर कोई ऑयल का रिसाव ना आए। तो यहाँ पर आप इसको बिल्कुल सही तरीके से सेंटर में बिठा लें और होल ये जो इसकी बिल्कुल सामने आ जाए। अब यहाँ पर दोनों आपने ये स्क्रू लेने हैं और दोनों पर थोड़ा थोड़ा यहाँ पर आगे बॉन्ड लगाकर इसको यहाँ पर लगाकर इनको टाइट कर देना है। मैं आपको एक बात तो बता देना चाहता हूँ, जब भी आप जैसे कि कॉइल प्लेट हो या फिर ये इसकी 1 वे की गरारी, तो इसकी दोनों सीलों को आप जरूर चेक करें। इनको ये चेक कर ले कि ये थोड़ी यहाँ से नरम है नहीं। अगर सील आपकी सख्त हो जाती है तो आप उसको चेंज कर दें, क्योंकि वो बाद में लीकेज हो सकती है। इसको ऐसे डालने के बाद आपने जो है ये बड़ा हिस्सा बाहर की तरफ रखना है ताकि ये 1 वे में यहाँ पर मैग्नेट साइड में लग सके। और यहाँ पर इस पत्ती को 8 mm के बोल्ट के द्वारा आप लगाकर इसको टाइट कर दें। इसके बाद आपने जो ये सेल्फ की छोटी गरारी होती है, यहाँ पर एक साइड में पतले दांते होते हैं और बैक साइड में इसके मोटे दांते होते हैं। तो आपने पहले इसके बुश को डाल लेना है और यहाँ पर इसको ऐसे इस पिनियन को आपने लगा देना है ताकि यहाँ पर ये अच्छे से वर्क कर सके। अब यहाँ पर इसके बाद जो इसका ये मैग्नेट होता है, मैग्नेट को आपने जो है जब इसमें आप अंदर डालेंगे तो यहाँ पर थोड़ा घुमा घुमा के जो है
आगे पीछे इसको आप पीछे पुश करेंगे, ताकि यहाँ पर ये इसका वन वे इसके साथ अच्छी तरीके से अटैच हो जाए और ये फ्रिक्शन फ्री हो जाए। एक साइड में ये फ्रिक्शन फ्री रहेगा और दूसरी साइड में ये इसके साथ काम करेगा। तो ये इस तरीके से आप इसमें डाल लें। अब इसके साथ देखिए जैसे कि ये काम कर रहा है, तो एक साइड में तो ये पूरा इंजन इसके साथ रोटेट होगा और दूसरी साइड में जैसे कि सेल्फ बटन हम प्रेस करते हैं और जब ये सेल्फ मोटर घूमती है तो दूसरी साइड में ये वन वे गरारे इसको घुमाती है, तब ये इसको रोटेट करती है, जिससे हमारा इंजन यहाँ पर वर्क करेगा और ये करंट जब जनरेट होगा तो ऐसे में हमारा इंजन स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद आपने जो ये वार्सल होती है ये लगाकर इसके 14 नंबर के नट को यहाँ पर टाइट कर देना है। और यहाँ पर जो टाइमिंग चेन का टेंशनर होता है इसके पीछे जो ये स्क्रू लगा होता है इसको लगाकर आपने यहाँ पर टाइट कर देना है। तो अब इतना सब काम करने के बाद दोस्तों आपने बाकी इसकी फिटिंग कर देनी है। तो इसके बाद मैं आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा। तो चलिए जल्दी से मैं इसकी बाकी फिटिंग और साफ सफाई कर लेता हूँ। तो फाइनली गाइस हमने अपने पैशन एक्स प्रो को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर इसमें बहुत सारे काम थे। तो अभी जस्ट देखिए यहाँ पर अंधेरा हो चुका है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर लाइटें जल चुकी हैं और यहाँ पर अब मैं आपको इस बाइक को स्टार्ट दिखाता हूँ करके। देखिए यहाँ पर हमने इसमें बैटरी वगैरह सब कुछ रख दिया है, मीटर चला दिया है, बाकी इसमें जो भी काम किए हैं। तो चलो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए अब बाइक हमारी बिल्कुल साइलेंट खड़ी है। देखिए मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ। देखिए इसमें से हल्की सी भी कोई भी साउंड नहीं है। अब मैं आपको इसकी एक्सीलेटर देके दिखाता हूँ। देखिए देखिए बिल्कुल साई साई की आवाज़ आ रही है, बिल्कुल फ्रेश जैसे कि न्यू होती है। तो अभी देखिए पानी इससे टपक रहा है क्योंकि मैंने अभी इसको वॉशिंग करके कंप्लीट करके ही खड़ा किया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो आपकी हीरो आई स्मार्ट होती है या फिर पैशन एक्स प्रो जिसका ये इस टाइप का इंजन आपको देखने को मिलेगा, तो इसके अंदर आपको ये टाइमिंग चेन डाल देनी है। जो इसमें टाइमिंग चेन होती है इसमें हीरो CD100 वाली टाइमिंग चेन होती है 84 लिंक की। ये आप इसमें याद रखें। कभी आप इसमें सोचें कि पैशन एक्स प्रो है और इसके अंदर जो हमारी होंडा की CD110, ड्रीम युगा, ड्रीम नियो वगैरह होती है उसकी टाइमिंग चेन आएगी। जी नहीं दोस्तों, इसके अंदर ये स्पेशल हमारी हीरो की टाइमिंग चेन आएगी जो हम अपनी हीरो स्प्लेंडर बाइक में डालते हैं, 100cc वाली बाइक में। तो इस प्रकार से आप इसके अंदर ये टाइमिंग चेन डाल सकते हैं जैसे मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया है। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे, थोड़ा सा भी नॉलेजेबल लगे, तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी से लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।